मैं हुसैन रियाजी लाइव नगीना में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि पंजाब में बाढ़ पीड़ितों को काफ़ी मदद की ज़रूरत है, जिसकी पहल करते हुए लुधियाना के जामा मस्जिद के शाही इमाम मौलाना उस्मान साहब ने पंजाब में जुमे के दिन 12 रबीउल अव्वल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम विलादत के मौके पर होने वाले उन सभी प्रोग्राम को रद्द कर दिया जिसमें काफ़ी पैसा खर्च होता है। मौलाना उस्मान साहब ने ऐलान किया है कि आप हम सब मिलकर उस पैसे से पंजाब की बाढ़ की जद में आए मसलूमों का दिल खोल कर मदद करें और अल्लाह से दुआ करें कि वह सबको अपने हिफ्ज़ में अमान में रखें, सबकी जान माल इज्जत की हिफाजत फरमाए। जो बेघर हो गए हैं उन्हें पनाह अता फरमाए, जो भूखे हैं उन्हें रोज़ी अता फरमाए, जो परेशान हैं उन्हें सब्र व हिम्मत अता फरमाए, सबके हालात बेहतर कर दे और सब पर अपनी रहमतों की बारिश फरमाए। लाइव नगीना चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट्स कर हमारी हौसला अफजाई करें।